साल 2016 में कुछ ऐसा हुआ था जो कि एक बहुत बड़ा रहस्य बन गया। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। दिसंबर 2016 में अमेरिका के एक व्यक्ति को एक बीमारी हुई जिसमें उसे सिर दर्द हो रहा था, चक्कर आ रहे थे और घबराहट हो रही थी, क्योंकि कुछ दिनों से उसे हर टाइम एक अजीब सी आवाज आ रही थी। कुछ दिनों बाद ऐसा एक और पेशेंट आया और अगले 2 सालों में 28 अमेरिकन और 13 कैनेडियंस को ये बीमारी हुई और उन सभी लोगों को हर टाइम कोई अजीब सी हाई पिच आवाज आ रही थी और उनका सिर दर्द हो रहा था, चक्कर आ रहे थे, वो सतर्क नहीं रह पा रहे थे, नाक बह रही थी, घबराहट हो रही थी और उन्हें कम सुनाई दे रहा था। कुछ पेशेंट्स ने उस आवाज को रिकॉर्ड करके डॉक्टर को सुनाया और वो आवाज झिंगुर की आवाज से थोड़ी सिमिलर थी, लेकिन साइंटिफिकली इस तरह की आवाज का इंसान के बीमार होने से कोई संबंध नहीं है। लेकिन ये रहस्य और खतरनाक हो गया जब मई 2018 में चाइना में भी एक इंसान को ये बीमारी हुई और आज भी ये बहुत बड़ा रहस्य है कि वो किस चीज की आवाज थी।